ये जी नुगजी के ट्रैक का ये समझें कि 85% हिस्सा हमने तय कर लिया है। ये ट्रैक आ रहा है नीचे से। मेरे जो साथी हैं शमास, दानिश वगैरह, वो अभी तक रास्ते में है। मैं अल्हम्दुलिल्लाह इधर पहुंच आया हूँ और अभी उनका वेट कर रहा हूँ। और ऊपर जाने का एक रास्ता ये जा रहा है और दूसरा ये सामने से जिधर बड़ के दरख्त ख़त्म हो रहे हैं। तो आप सबको भी दावत देता हूँ जी, आप आएँ। बड़ी मज़े की जगह है ये, देख लें आप।